दोस्तों ये बंदा एक वीडियो को देख रहा होता है जिसमें दिखाया जाता है कि अगर आप एक पाइप को खाली ग्लास में कुछ इस प्रकार लगाते हो तो उस पाइप से कुछ ही देर में दोनों ग्लास में जूस का लेवल सेम हो जाएगा। लेकिन इस बंदे को उस वीडियो पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता, इसीलिए यह भी 2 ग्लास और एक कोल्ड ड्रिंक कैन लेकर आता है और साथ ही एक पाइप भी लेकर आता है। उसके बाद कोल्ड ड्रिंक को ग्लास में डाल लेता है। अब बारी है इसमें पाइप लगाने की। लेकिन यार क्या यह तकनीक सच में काम करेगी या फिर नहीं? पर यार उसे देखने से पहले दोस्तों माँ को कभी दुख मत देना, क्योंकि एक माँ ही है जो तुम्हारे लिए अपनी जान तक देने को भी तैयार हो जाती है। तो आज उस भोली सी माँ के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर से लिख कर जाना। तो दोस्तों लास्ट में इस बंदे की कई कोशिशों के बाद भी यह तकनीक काम नहीं करती, मतलब यह वीडियो फेक था।